आज हमारे पास एक MD1 का IC आया है, जिसका एक कम्युनिकेशन IC डेट था, कोई कम्युनिकेशन नहीं था। तो IC को हमने बदल दिया। ये IC पुराना पड़ा हुआ है, यहाँ पे बदल दिया। अभी ऑसिलोस्कोप में देख लेते हैं छोटा सा। ये आ गया मेरा कैन लो। ये है कैन हाई। चलो बढ़िया है।